अरे बहुत सुंदर। इधर वाले आप बोलो। मुन्ना सिंह कहाँ से? कलाम सिंह। इसी के भी मुन्ना सिंह चाचा जी 151 मुद्राओं का दान कर रहे हैं कलाम की तरफ से। भगवान ऐसे भक्तों को हमेशा सुख शांति बनाए रखे। भैया प्रसाद ले लो चाचा।
करा. बोलिए गोविंद भगवान की